हेलो एवरीवन। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं मेरे यहाँ पे जो फ़ोन देख रहे हैं आप, ये ओप्पो का K12X मॉडल है। और ये फ़ोन में ये दिक्कत है कि इसका तो डिस्प्ले नहीं है, और इसमें ये एक दिक्कत और भी है कि ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। नया डिस्प्ले लगाने के बाद भी ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा। आखिर इसमें क्या दिक्कत है, आज इस वीडियो में हम आगे जानने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो पर शुरू तक बने रहिएगा और हम जानते हैं इसमें क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम आ रहा है इसमें। क्योंकि इसमें तो मैंने खोल के पहले से रख लिया था, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इस फ़ोन को मैंने पहले से खोल कर रखा हुआ था। और इसमें दिक्कत क्या आ रहा है कि ये फ़ोन काफ़ी दिनों से रखा हुआ था, और रखने के बाद क्या होता है कि जैसे ही इसे चार्जिंग पे लगाते हैं, चार्जिंग पे लगाने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा हीट होने लगता है। इस एरिया पे बहुत ही ज़्यादा हीट होने लगता है। इसका जैसे लगता है पावर ऐसी हीट होता है, और इसमें पावर ऐसी हीट का ही प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर देख सकते हो फ़ोन काफ़ी दिनों से लगता है कि जंग में ही पड़ा हुआ था, और कितना जंग लगा हुआ है इस साइड में भी। और इसमें क्या दिक्कत होता है, जैसे ही चार्जिंग पे लगाया मैंने, इसे फ़ोन पूरा हीट होने लगता है, और ये फ़ोन ऑन भी नहीं होता है। और इसे कैसे सही करना है और इस पर क्या तरीका है सही करने का, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले हम चेक कर लेंगे फ़ोन में कि नया डिस्प्ले लगा के ये फ़ोन ऑन होता है या नहीं होता है, क्योंकि इस फ़ोन का डिस्प्ले भी टूटा हुआ है। जैसे कि मैंने आप लोग को यहाँ पर दिखाया, इस फ़ोन का डिस्प्ले नया जो कि है टूटा हुआ है पहले से ही। तो इस पर डिस्प्ले भी लगेगा, और ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है तो ऑन भी करना होगा फ़ोन को। चलिए देखते हैं सबसे पहले इसे क्या करना है। तो यहाँ पे जैसे ही चार्जिंग पे लगाते हैं यहाँ पे हीट होने लगता है। मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ चार्जिंग पे लगा के। तो देख सकते जैसे मैंने यहाँ पे चार्जिंग पे लगाया, और यहाँ पे आप देखना ये फ़ोन पूरा यहाँ पे हीट होगा। और देखिए यहाँ पे फ़ोन हीट होने लगा है, यहाँ पे शर्ट पे हीट होने लगा है। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी ये सेम प्रॉब्लम आता है तो कमेंट करके आप ज़रूर बताना कि आपके फ़ोन में भी ऐसा हीटिंग वाला प्रॉब्लम आता है, और इसका सोल्यूशन क्या है हम आगे वीडियो में बताने वाले हैं, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो अगर आपके फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम आता है तो आप इसे कैसे सही कर सको, ये मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो में। तो हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते फिर किसी नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।